لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں پیارے پیارے اہل القرآن؟ الحمدللہ وما توفیق الا باللہ. رمضان کا بابرکت مہینہ چل رہا ہے اور اللہ کی توفیق سے، اس کے کرم سے، اس کی مہربانی سے، اس کے رحم سے ہم آج پھر زندہ ہو گئے اور پھر آج اللہ کے حضور حاضر ہو گئے یہ جاننے کے لیے کہ ہمارا اللہ اپنی پیاری کتاب قرآن مجید میں ہم سے کیا کہہ رہا ہے. قرآن مجید جب تک سمجھ نہیں آتا تو ایک کتاب تھا، لیکن جب سمجھ آ گیا تو قرآن قرآن بن گیا. کتاب سے قرآن قرآن بننے تک کا سفر وہ علم کا سفر ہوتا ہے جو انسان شعوری طور پہ گریجولی کرتا جاتا ہے. لیکن اگر علم کے بعد بھی یہ کتاب کتاب بنی رہ گئی تو کچھ حاصل وصول نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت بڑا موقع دیا ہے اور سب سے بڑا موقع ہے یہ زندگی اور اس کے بعد اس کتاب کا ہمارے سامنے کھلا ہوا پڑے ہونا. یہ وہ موقع ہے جو اللہ ہم سب کو دے رہا ہے کہ میرے بندوں، تم تک ہدایت آ گئی ہے، اب تمہارا کام ہے اس ہدایت کو لے لو اور اس پہ عمل پیرا ہو جاؤ. ابھی تک ہم نے جتنے پارے پڑھے بار بار ایک چیز پڑھی کہ آپ کا ایمان اور آپ کا عمل صالح آپ کو جنت الفردوس میں لے کے جائے گا. کوئی حسب نہیں، کوئی نسب نہیں، کسی کی سفارش نہیں، اپنے اپنا ایمان اور اپنے اعمال ہماری گواہی دیں گے. اور ہمارے اعمال کیسے ہونے چاہیے، ایک قرآن کا مطلوب انسان کے اعمال کیسے ہونے چاہیے، یہ بتاتا ہے ہمیں اللہ کا کلام. کیونکہ اس قرآن نے، اس کلام نے ہمیں ایک آئیڈنٹیٹی دی، وہ تھی مسلمان، اور پھر ہمیں دین دیا، وہ ہے اسلام، اور پھر ہمیں سکھا دیا کہ کیسے تم نے زندگی گزارنی ہے تھرو قرآن. الحمدللہ ہم نے 18واں پارہ کمپلیٹ کر لیا اور 19ویں پارے کا آج ہم آغاز کرتے ہیں. آئیے آج کے سیشن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، ربی زدنا علما، ربی زدنا علما، ربی زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، اللهم الهمني رشدي واعذني من شر نفسي، يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير، امين يا رب العالمين. 17ویں پارے میں ہم نے دیکھا ایک ترابہ قریب آ گئی. کیا قریب آ گئی؟ قیامت. پھر 18ویں پارے میں اللہ سبحان و تعالیٰ نے کہا قد افلحا، فلاح پا گئے مومن. پہلے ڈرایا، پھر بتایا کہ نہیں نہیں ڈرو نہیں، اگر عمل کرو گے تو فلاح پا جاؤ گے. آج کا پارے کا نام اگین
आप कहेंगे वही कहती हैं कि इटसेल्फ हमें बताता है ये कलाम ह्यूमनली पॉसिबल ही नहीं है। वक़ौल लज़ीना, और कहा उन्होंने, डर गए आप, ईमान ले आए आप, फलाह के रास्ते पे चलने लगे आप, तो कहा किसने, आप देखेंगे तो कहा उन लोगों ने, कौन से लोग, जिनको अभी तक हिदायत नहीं मिली, जिनको अभी तक अल्लाह ताला ने चुना नहीं, जो अभी तक कुफर के रास्ते में चल रहे हैं, जब वो मोमिनों को देखते हैं, अल्लाह की तरफ जाने वालों को देखते हैं, तो कुछ तो कहेंगे, क्योंकि लोग तो कुछ कहेंगे, उनका काम है कहना। जब एक इंसान जहालियत के दौर से, जुलुमात से नूर की तरफ आता है, तो नूर में सब कुछ क्लियर क्लियर नज़र आना शुरू हो जाता है। और आज की सूरत है फुरकान, हक और बातिल में डिफ्रेंशिएट करने वाली। जब क्लियर नज़र आता है तो हक और बातिल, सबीलुल रुश्द और सबीलुल गई बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाते हैं। तो जब क्लियर हो जाते हैं तो क्या जानबूझ के बंदा गड्ढे में गिरेगा? नहीं गिरेगा, वो बचेगा, वो दूसरे को भी पकड़ने की कोशिश करेगा, वो भाई कहाँ जा रहे हो, गड्ढे में गिरने वाले हो, देखो आगे क्या है। तो जब वो रोकेगा तो कुछ तो लोग कहेंगे, क्या कहेंगे, तुम्हें बड़ा पता है कि गड्ढा है? वो गड्ढा नहीं है, वो सोने की कान है। लेकिन हमें अल्लाह ताला बार बार बता रहे हैं, खुतुवात शैतान पे चलोगे तो गड्ढे में गिर जाओगे। तो जब भी दीन के रास्ते में निकलेंगे लोग कुछ तो कहेंगे, तो क्या डर जाना है? नहीं। इस बारे में कंटिन्यूसली आप टू कैरेक्टर्स देखते रहेंगे, एक वो कैरेक्टर जो दीन के रास्ते में चलता जाता है, एक वो कैरेक्टर जो खुतुवात शैतान पे चलता जाता है। तो जो दीन पे चल रहा है लोग उसे क्या कहते हैं, आइए देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ौल लज़ीना ला यर्जून लिक़ाअना लौला उन्ज़िला अलैना अल-मलाइकतु औ नरा रब्बना, और जो लोग हमसे मिलने की उम्मीद नहीं रखते, उन्होंने कहा हम पर फरिश्ते क्यों ना उतारे गए, हम या हम अपने रब को क्यों नहीं देखते। बेशक उन्होंने अपने दिलों में तकब्बुर किया है और इन्होंने बहुत बड़ी सरकशी की। जिनको यकीन ही नहीं है कि आखिरत कायम होगी, क्या वो आमाल करेंगे? डेफिनेटली नहीं करेंगे। लेकिन जब यकीन हो जाता है कि फरिश्ते देखेंगे, इंसान 3 दफ़ा फरिश्ते ज़िंदगी में देखता है। एक वो वक्त जब वो उसकी मौत का वक्त होता है, उसे फरिश्ते नज़र आ जाते हैं, नेक रूहों को सफ़ेद फरिश्ते, खूबसूरत फरिश्ते, सलाम करते हुए फरिश्ते लेने के लिए आते हैं, और उसे जाते हुए डर ही नहीं लगता, उस मौत से डर नहीं लगता जहाँ पे वो बिल्कुल अकेला होगा, उस कब्र की घाटी से डर नहीं लगता जहाँ पे उसका कोई मददगार नहीं होगा। सब प्यारे, सब दोस्त, सब रिश्तेदार, सब दुनिया, सब उसकी औलाद, उसके हस्बैंड, उसके घर वाले उसको छोड़ के चले जाएंगे उस खड़े में, और उसको डर नहीं लग रहा क्योंकि फिर सफ़ेद मुंह वाले प्यारे फरिश्ते, सलामती देते हुए फरिश्ते उसको दिखेंगे। और दूसरा क्या दिखेंगे, जो इसने अमल नहीं किया, जिसने अल्लाह को ना माना और अल्लाह की भी नहीं मानी, उसको दिखेंगे काले बड़े बड़े खौफनाक फरिश्ते, और उसको अंजाम की खबर हो जाएगी, और वो उस पर सलामती नहीं भेजेंगे, खींच के पटक के मार के उसकी रोह को निकालेंगे। वो क्रॉल बैक करना चाहेगा उस बॉडी में जहाँ से निकाल रहे हैं, लेकिन वो कर नहीं पाएगा। घर वालों के पास जा जाके कहेगा मुझे रोक लो, मुझे बचा लो, मुझे कहाँ पर छोड़ने जा रहे हो, मुझे मत लेके जाओ। और ऑपोजिट कैरेक्टर क्या है, जिसको पता है कि मैंने आगे जाना है, मेरे पास बहुत प्यारी दुनिया है, जन्नत मेरा इंतज़ार कर रही है, वो दौड़ता दौड़ता जाएगा। तो इंसान सबसे पहले फरिश्ते देखेगा मौत की सूरत में, फिर कब फरिश्ते नज़र आएंगे, फिर जब उसके अपने ही प्यारे और वो लोग जो हमें बहुत कुछ कहते हैं, जब उसे कब्र में उतार के चले जाएंगे, ठंडी कब्र में, मिट्टी में, जहाँ पे कीड़े मकोड़े, सांप, बिच्छू, चिपकलियाँ, अल्लाह जाने क्या क्या होगा, आपको उतार के चले जाएंगे, वहाँ पे फरिश्ते नज़र आएंगे मुनकर नकीर की सूरत में, जो अमाल नामे तो पेश कर देंगे और कहते हैं कब्र एक ऐसा गढ़ा है जिसमें जाते ही पता चल जाता है कि आगे की मंजिल कैसी है। वहाँ पे फरिश्ते आएंगे और क्या सवाल करेंगे, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा रसूल कौन है, तुम्हारा दीन क्या है? फिर कहेंगे जवानी कहाँ पे गुजारी, वक्त कहाँ पे गुजार कर आए, जो माल दिया था उसको कहाँ पे खर्च करके आए। कोई साथ नहीं आएगा। और तीसरी दफ़ा फरिश्ते नज़र आएंगे कयामत जब कायम हो जाएगी, सज़ा और जज़ा का फ़ैसला हो जाएगा, जो कामयाब हो गया, जिसको बड़ी कामयाबी मिल गई, वो जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, फरिश्ते भी उसको सलाम करेंगे, और जो फ़ेल हो गया
उसको जहन्नुम की वादियों में फेंक दिया जाएगा। आज हम बार बार कहते हैं उसने ये कह दिया, फलाने ने ये कह दिया, ये कह दिया, तो ये आप सोचें कि इस पूरे प्रोसेस में क्या वो लोग जिनकी वजह से हम अपने रब को नाराज़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमें या तो सफ़ेद फरिश्ते नज़र आएंगे या काले फरिश्ते नज़र आएंगे, इस पूरे प्रोसेस में क्या वो लोग हमारे साथ हैं जो हमें कुछ ना कुछ कहते थे? हरगिज़ नहीं। अल्लाह ताला कहते हैं, और जो लोग हमसे मिलने की उम्मीद नहीं रखते उन्होंने कहा हम पर फरिश्ते क्यों ना उतारे गए या हम अपने रब को क्यों नहीं देखते, बेशक उन्होंने अपने दिल में तकब्बुर किया है और उन्होंने बहुत बड़ी सरकश